क्या आप जानते हैं ट्रेन में कितनी तरह के कोच होते हैं? इनमें क्या क्या मिलती है सुविधाएं? नंबर 1, URGENREL कोच। जनरल का मतलब सामान्य होता है, इसीलिए इसे साधारण कोच कहते हैं। ये ट्रेन का वो कोच है जो आम यात्रियों के लिए होता है। इसमें सफ़र करने के लिए सबसे कम धनराशि वसूली जाती है, इसीलिए सामान्य कोच में यात्रियों की भीड़ सबसे ज़्यादा होती है। इस कोच में यात्रा करने के लिए कोई रिजर्वेशन की ज़रूरत नहीं होती है। इसी कारण इस कोच में यात्रियों की कोई सीट निर्धारित भी नहीं होती है।